हेलो एवरीवन, माय नेम इज सौरभ। वेलकम टू आवर नेक्स्ट वीडियो। तो हमने आज का हमारा टॉपिक है टू स्ट्रोक इंजन। तो इससे पहले हमने जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया था वो था इंजन एंड इट्स क्लासिफिकेशन, जिसमें कि हमने आईसी इंजन पढ़े थे, इंटरनल कंबस्शन इंजन, जो कि हमारे दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट इज़ फोर स्ट्रोक इंजन एंड सेकेंड इज़ टू स्ट्रोक इंजन। तो फोर स्ट्रोक इंजन हमने पिछली वीडियो में कंप्लीट किया था। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है टू स्ट्रोक इंजन। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे टू स्ट्रोक इंजन होते क्या हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है, सेकंड इसके डिफरेंट पार्ट्स क्या हैं, ये किस तरह से फंक्शन करते हैं, थर्ड कौन से इंजन अच्छे रहते हैं हमारे फोर स्ट्रोक इंजन या फिर टू स्ट्रोक इंजन। तो स्टार्ट करते हैं इसमें। इसके हमारे कंस्ट्रक्शनल फीचर पे जाते हैं पहले कि एक टू स्ट्रोक इंजन और एक फोर स्ट्रोक इंजन में डिफरेंस क्या है। तो हमारे जो फोर स्ट्रोक इंजन रहते हैं उसमें वेल्व्स रहते हैं, और हमारे जो टू स्ट्रोक इंजन रहते हैं उसमें हमारे पोर्ट्स रहते हैं। तीन टाइप के हमारे इसमें पोर्ट रहते हैं। फर्स्ट इज ट्रांसफर पोर्ट। ये एक डायग्राम, ये दो ब्लॉक डायग्राम है हमारी एक टू स्ट्रोक इंजन की। फर्स्ट इज हमारा ट्रांसफर पोर्ट, सेकंड इज हमारा इंडक्शन पोर्ट, थर्ड इज हमारा एग्जॉस्ट पोर्ट। फिर बाकी जो हमारा कॉमन कंस्ट्रक्शन है, पिस्टन, कनेक्टिंग रोड, क्रैंक केस, क्रैंक। ठीक है। नेक्स्ट चीज आती है हमारे टू स्ट्रोक इंजन होते क्या हैं। टू स्ट्रोक इंजन एक ऐसा इंजन है जिसमें हमारे दो स्ट्रोक में, पिस्टन के दो स्ट्रोक में, यानी पिस्टन एक बार में टीडीसी बीडीसी जाएगा, एक दूसरे बार में बीडीसी से हमारा टीडीसी में आएगा। उन दो स्ट्रोक में हमारा पूरा पिस्टन के जो हमारा इंजन है उसके जो चार ऑपरेशन है, सक्शन, कंप्रेशन, पावर एंड एग्जॉस्ट, वो कंप्लीट होंगे। तो अभी देखते हैं दो स्ट्रोक में ये इंजन कैसे उसको कंप्लीट करता है। फोर स्ट्रोक की तरह इसमें फोर स्ट्रोक की तरह नहीं होता कि हमारे हर ऑपरेशन के लिए एक अलग से स्ट्रोक रहता है। इसमें दो स्ट्रोक रहते हैं, दो स्ट्रोक में हमारे चार ऑपरेशन कंप्लीट होते हैं। तो फर्स्ट स्ट्रोक है हमारा, पहला जो हम डायग्राम देखते हैं इसमें हमारा पिस्टन है टीडीसी पे, अपवर्ड स्ट्रोक है हमारा। तो ये दूसरा हमारा जो डायग्राम है इसमें पिस्टन है बीडीसी पे, यानी डाउनवर्ड स्ट्रोक है। तो इसमें मेन जो इसमें समझने वाली बात है कि अपवर्ड स्ट्रोक में पिस्टन में कौन से ऑपरेशन हो रहे हैं और डाउनवर्ड स्ट्रोक में पिस्टन में कौन से ऑपरेशन हो रहे हैं, और दोनों स्ट्रोक में जो हमारे पोर्ट हैं, ट्रांसफर पोर्ट, हमारा इंडक्शन पोर्ट और थर्ड हमारा एग्जॉस्ट पोर्ट, उसका कंडीशन कैसा है, वो किस पोजीशन में है। फर्स्ट हमारा अपवर्ड स्ट्रोक पे की तरफ आते हैं। अपवर्ड स्ट्रोक में देखिए ये हमारा स्ट्रोक इस टाइम, इस जो अभी हमारा पिस्टन अपवर्ड स्ट्रोक में है, यहाँ पे है पावर स्ट्रोक में है। इस टाइम पावर स्ट्रोक हो रहा है। इसमें कौन सा ऑपरेशन चल रहा है, इस टाइम पावर स्ट्रोक हो रहा है। तो पावर स्ट्रोक में देखिए, तो इसमें देखने वाली चीज़ ये है कि हमारे पोर्ट की पोजीशन क्या है, कंडीशन कैसी है। तो अब देखिए हमारा जो इंडक्शन पोर्ट से इस टाइम हमारा एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर हमारा इसमें क्रैंक केस में एंटर हो रहा है। इंडक्शन पोर्ट से बेसिकली एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर हमारा क्रैंक केस में यहाँ पे भर जाता है। ट्रांसपोर्ट पोर्ट में, ट्रांसफर पोर्ट से, ये ट्रांसफर पोर्ट हमारा, ट्रांसफर पोर्ट से यही हमारा एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर कंबस्शन चैम्बर में, यहाँ पे कंबस्शन चैम्बर में आ जाता है। तो ये इन दोनों पोर्ट का फंक्शन रहता है। थर्ड इज एग्जॉस्ट पोर्ट, जिसके नाम से पता लग रहा है इससे हमारी एग्जॉस्ट गैसेस बाहर आती हैं। तो बाहर फर्स्ट पोर्ट आ गया इंडक्शन पोर्ट, जिससे हमारा एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर हमारा क्रैंक केस में एंटर करता है। किसमें, डायरेक्ट कंबस्शन चैम्बर में एंटर नहीं कर रहा, क्रैंक केस में एंटर कर रहा है। सेकंड इज ट्रांसफर पोर्ट, ट्रांसफर पोर्ट से हमारा जो एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर है वो हमारा कंबस्शन चैम्बर में एंटर कर रहा है। थर्ड इज एग्जॉस्ट पोर्ट, जिससे कि जो हमारी एग्जॉस्ट गैसेस हैं वो बाहर एटमॉस्फेयर में जा रही हैं। तो अभी देखते हैं इसकी वर्किंग कैसे है, किस तरह से काम करता है। तो अपवर्ड स्ट्रोक है हमारा, अपवर्ड स्ट्रोक में पिस्टन हमारा इस टाइम पावर स्ट्रोक में है। तो जैसे पिस्टन ऊपर है तो यहाँ पे पहले पोर्ट की पोजीशन देखिए, हमारा ट्रांसफर पोर्ट बंद है, ये पिस्टन इससे पूरा वॉल से चिपका हुआ है, बीच में लुब्रिकेशन की एक थिन लेयर है। तो हमारा जो हमारा इसमें ट्रांसफर पोर्ट है वो हमारा बंद है, और एग्जॉस्ट पोर्ट भी बंद है हमारा। पिस्टन ने इसको अपनी प्रोफाइल से बंद कर रखा है खुद। जो हमारे पोर्ट्स रहते हैं टू स्ट्रोक में, उसमें उनको ऑपरेट करने के लिए किसी डिफरेंट मैकेनिज्म की जरूरत नहीं होती, जैसे कि हमारे फोर स्ट्रोक इंजन में जरूरत पड़ती है। इस टाइम हमारा पिस्टन पावर स्ट्रोक में है, और हमारा यहाँ पे इंडक्शन पोर्ट से एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर पूरा हमारा क्रैंक केस में भर रहा है। ये हमारा क्रैंक केस है, इसमें पूरा भर जाता है पूरा एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर। और ट्रांसफर पोर्ट हमारा बंद है, एग्जॉस्ट पोर्ट भी बंद है। मीन्स यहाँ से एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर ऊपर नहीं जा सकता और यहाँ से कुछ भी बाहर नहीं आ सकता। ये हमारा हो गया अपवर्ड स्ट्रोक। डाउनवर्ड स्ट्रोक देखते हैं। डाउनवर्ड स्ट्रोक में क्या है, जैसे ही पिस्टन नीचे आ रहा है, यहाँ पे हमारा पावर स्ट्रोक हो गया है हमारा, यहाँ पे ब्लास्ट से जो गैसेज एक्सपेंड हो गई हैं, गैसेज ने जो एक्सपेंशन है उसके प्रेशर से हमारा पिस्टन नीचे आया है, इससे क्रैंक केस घूमा, क्रैंक केस घूमने से ये पिस्टन पूरा
क्रैंकेस इस तरफ घूम गया, जब ये इस तरफ ऐसे क्रैंकेस ऐसे सॉरी हमारा क्रैंक इस तरफ से घूमता है तो यहाँ पे जो चार्ज इकट्ठा था, एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर इकट्ठा था, वो हमारा यहाँ से होता हुआ ट्रांसफर पोर्ट से हमारा कंबस्शन चैम्बर में पहुँच जाता है। नीचे वाला पिस्टन देखिए कंबस्शन चैम्बर पे पहुँच जाता है हमारा इस तरह से। अभी पिस्टन ऊपर जाएगा, ये नीचे है तो पिस्टन धीरे धीरे यहाँ से ऊपर बढ़ेगा, एकदम से एग्जॉस्ट पोर्ट में इसमें एग्जॉस्ट स्ट्रोक में नीचे आया, फिर धीरे धीरे ये ऊपर जाएगा। जब ऊपर जाएगा तो हमारा पहले ये हमारे चार्ज को कंप्रेस करेगा इस तरह से ऊपर, उसी तरह से उसी टाइम पे जो हमारा एग्जॉस्ट गैसेस होंगी उसको भी एग्जॉस्ट पोर्ट से बाहर निकाल देगा। इस तरह से इसमें क्या हो रहा है, जो हमारा अपवर्ड स्ट्रोक में जो हमारा अपवर्ड स्ट्रोक है उसमें हमारा पावर स्ट्रोक आ रहा है, जो हमारा डाउनवर्ड स्ट्रोक है उसमें हमारा कंप्रेशन, सक्शन और एग्जॉस्ट तीनों एक साथ हो रही हैं। तो हमारे 4 ऑपरेशन पूरे हो गए 2 स्ट्रोक में। अब हमारी थर्ड चीज़ आती है, इसमें एक सबसे नोटिस करने वाली एक चीज़ है, जो पिस्टन की शेप है। ये हमारा एक 4 स्ट्रोक इंजन के पिस्टन की शेप है, कम्प्लीटली सिलेंड्रिकल। जो हमारा 2 स्ट्रोक इंजन रहता है इसमें पिस्टन की शेप देखिए इस तरह से इसकी शेप है। तो जैसे ही पिस्टन ऊपर आता है तो इस तरह से जो हमारे एग्जॉस्ट गैसेज हैं उनको एक पैसेज मिल जाता है निकलने के लिए, तो आराम से उनका एग्जॉस्ट गैसेज हमारी निकल जाती हैं। और यहाँ से इसको ये जो चार्ज रहता है एक तरफ इसको कंप्रेस करता रहता है ऊपर की तरफ। इस तरह से हमारा सक्शन और एग्जॉस्ट और कंप्रेशन एक साथ होता है। अब मेन चीज़ इसमें कि कौन से इंजन अच्छे रहते हैं, 2 स्ट्रोक इंजन या 4 स्ट्रोक इंजन। तो हमारे जो 4 स्ट्रोक इंजन रहते हैं उनकी एफिशिएंसी ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि जो हमारे इंजन की डेफिनेशन बोलती है, इट इज़ अ हीट इंजन विच कन्वर्ट्स, इट इज़ अ मैकेनिकल डिवाइस विच कन्वर्ट्स हीट एनर्जी इनटू मैकेनिकल आउटपुट। तो अभी क्या रहता है, अभी यहाँ पे देखिए आप कि हमारा जो फ्यूल है वो भी आ रहा है यहाँ पे और एग्जॉस्ट गैसेज भी यहाँ पे प्रेजेंट हैं। तो मैक्सिमम टाइम हमारी एग्जॉस्ट गैसेज निकल जाती हैं इसमें पूरी, लेकिन यहाँ पे चांसेस रहते हैं कि हमारी एग्जॉस्ट गैसेज और हमारा एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर है वो कंबाइन हो जाता है। तो उस टाइम जो हमारे अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन है वो ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं। मतलब हमारा अभी लेमन लैंग्वेज बोले तो ज़्यादा स्मोक निकलता है इंजन से। तो ज़्यादा स्मोक निकलेगा मतलब कम हीट, इसीलिए कम एफिशिएंसी। तो दैट्स वाई 4 स्ट्रोक इंजन्स आर बेटर देन 2 स्ट्रोक इंजन। तो ये था आज का टॉपिक 2 स्ट्रोक इंजन। अगली बार मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। थैंक यू।